नमस्कार, वंदे मातरम। मैं दीपक कुमार सिंह अथनोला रूपस बिहार पटना से। और एक बहुत अच्छे प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देने आया हूँ। वो है बेल तुलसी और गार्लिक पल्स। बेल तुलसी के बारे में और गार्लिक पल्स के बारे में मैं इसलिए बताने जा रहा हूँ क्योंकि अभी ठंडी कोल्ड की समस्याएं बहुत ज़्यादा है। और कोल्ड के कारण हमारी धमनियों में, हमारी शिराओं में, हमारे सांस में दिक्कत आने लगती है। तो उसी से बचने के लिए हमारे पास गार्लिक पल्स है और बेल तुलसी है। गार्लिक पल्स और तुलसी दोनों को मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देख रहे हैं आप, ये छोटा सा टेबलेट में 150 पत्तियों का पावर होता है। एक टेबलेट में 150 पत्तियों का पावर होता है। और वहीं एक ये पल्स जो गार्लिक का देख रहे हैं, इसमें एक पोट लहसुन का पावर होता है। और ये गंध रहित और स्वाद रहित होता है और इजी डाइजेस्टेबल होता है। तो मैं बता दूं दोस्तों, ये जो अपना तुलसी है, इसमें 2% अस्टराइज्ड और आर्सोलिक एसिड जो हमारे सेल मेम्ब्रेन को प्रोटेक्ट करता है, तथा 100% डीएनए फिंगरप्रिंट हब है। तुलसी एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एलर्जिक, एंटी बैक्टीरियल, इम्यूनिटी बूस्टर, एंटी फंगल, एंटी इन्फ्लामेटरी, जनरल इन्फेक्शन से बचाता है। सांस से जुड़ी तकलीफ में फ़ायदा करता है। कोई कलर नहीं मिलाया हुआ है, 100% नेचुरल है तथा ग्लूटेन फ्री, वीगन और वेजिटेरियन है। सांस संबंधी बीमारियों में, कफ कोल्ड में, इम्यूनिटी बूस्टर, खाना पचाने में और आसिमन सिम्टम इसमें आदि हैं। और हम गार्लिक पल्स के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो गार्लिक पल्स द वंडर हर्ब बोला जाता है इसको, गार्लिक पल्स को। लहसुन जो है पृथ्वी का द वंडर हर्ब बोला जाता है। लहसुन एक चमत्कारी जड़ी बूटी है और लंबे समय से हम अपने घरों में उपयोग करते आ रहे हैं। लहसुन एंटी माइक्रोबैक्टीरियल के साथ एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल तथा एंटी वायरल है। रोगों से लड़ने की शक्ति देता है तथा ऊर्जा देता है। चमत्कारी जड़ी बूटी एंटीऑक्सीडेंट है। दिल की बीमारी, कफ, कोल्ड, फ्लू, अल्जीरियस, फ्री रेडिकल्स सेल्स की रक्षा करता है। खून के बहाव को नियंत्रित करता है। एलडीएल कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड को कम करता है। धमनियों में ब्लॉकेज को ठीक करता है तथा शुगर लेवल को भी कम करता है। तो ये कफ कोल्ड के लिए बहुत अच्छा है दोस्तों। और हम इसे कफ कोल्ड में यूज़ करके लाभ पा सकते हैं और हम काफ़ी लाभ पा रहे हैं। तो हमने सोचा कि कुछ शेयर किया जाए, इसलिए हमने आप लोगों से शेयर किया। और ये कफ कोल्ड के लिए बहुत ही लाभकारी है आपका बेल तुलसी एंड गार्लिक पल्स। तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम, गुड मॉर्निंग। अब वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।